फ्रेंड्स, वेलकम टू नीलम की रसोई अमृतसर। आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन की बर्फ़ी, जिसके लिए हमें चाहिए ग्राउंड फ्लोर बेसन 1 कप शुगर एंड 1 कप प्योर घी एंड कलर विच इज़ यूज्ड इन मेकिंग योर चाशनी एंड 2 कप ऑफ वाटर। सबसे पहले हम घी को अच्छी तरह गरम करेंगे। गरम करने के बाद हम इसमें हम जैसे ही घी अच्छे से गर्म हो जाए हम इसमें बेसन मिक्स करेंगे और इसे अच्छे से हिलाएंगे और तब तक हम उसे लो फ्लेम पे पकाएंगे जब तक कि उसका कलर चेंज ना हो जाए। घी गर्म हो गया, अब हम इसमें बेसन मिक्स करेंगे और इसे कंटिन्यू हिलाते जाएं। फ्लेम लो कर दें और इसे तब तक हमने पकाना जब तक कि इसका लाइट गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाए इस बेसन का। और इसको हिलाते रहना, बीच बीच में हिलाते रहिए। कंटिन्यू इसको हिलाते रहिए ताकि इसमें तब तक इसे हम पकाएंगे जब तक इसका गोल्डन ब्राउन कलर ना हो जाए। मीडियम फ्लेम, बीच बीच में हम मीडियम फ्लेम करेंगे और बीच बीच में हम लो फ्लेम भी करेंगे। Friends, let's see, besan has changed its color. बर्फी के लिए हमारा बेसन रेडी हो गया। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, जब तक हमारा बेसन ठंडा होता है तब तक हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। पानी में शुगर मिलाएंगे और उसे अच्छी तरह हम मिक्स करेंगे और तब तक हम उसको गर्म करेंगे जब तक कि आपस में अच्छी तरह मिक्स ना हो जाए। और इसको हम हिलाते रहेंगे जब तक ये शुगर अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। शुगर मेल्ट हो चुकी है, अब हम इसमें कलर मिलाएंगे। फ्रेंड्स, चाशनी हमारी बन चुकी है, ऑलमोस्ट हमारी रेडी है ये। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फ्रेंड्स, हमारा बेसन और चाशनी दोनों ठंडे हो चुके हैं। अब हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रहे कि ये दोनों हमें ठंडे करके ही मिक्स करने हैं। इसको आपस में अच्छे से हिलाते रहें ताकि ये इसके अंदर लम्स न बढ़ जाए। हमारा ये मिक्सचर रेडी हो चुका है। अब हम इसे एक थाली में पहले ऑयल या घी लगा लें, उसके बाद इसमें हम सारा मिक्सचर डाल देंगे। मिक्सचर थाली में डाल दिया गया है। आप इसको थाली या ट्रे में भी डाल के इसको अब ठंडा होने के लिए कुछ देर के लिए हम रख देंगे। उसके बाद हम इसकी कटिंग करके इसकी शेप इसको बर्फी की शेप में दे देंगे। फ्रेंड्स, हमारा बेसन ठंडा हो चुका है। अब आप इसकी कटिंग कर लें और आपकी बर्फी तैयार है। फ्रेंड्स, हमारी बर्फी तैयार है। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।